एक गांव था जहां रात को उड़ता था भूतिया खटोला। सब डरते थे पर एक था जो डरता नहीं था, नारंगी बिल्ली बिल्लू। एक रात बिल्लू खटोले पर कूदा, म्याऊ मतलब हट जा शैतान, खटोले से निकला उड़ता जूता। बिल्लू ने जूते को पंजा मारा, बम, जूता गिरा, खटोला क्रैश। गांव वाले बोले, बिल्लू तू तो लोक कथा का हीरो है। अगर बिल्लू की म्याऊ ने दिल जीत लिया तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। अगली बार बिल्लू भिड़ेगा 3 सिर वाले तोते से।